मेरे हाथ से तो फोन भी हिल रहा है, इतनी हिल रही हूँ मैं पूरी, इतनी तेज हिचकी आ रही है। और वो भी इतनी ज़्यादा। हेलो मिस्टर एम, हाउ आर यू? हेलो रामू जी, हम बढ़िया हैं, आप बताओ। हेलो रामू, कैसे हैं आप? हेलो मुकेश जी, हेलो हबीब, तुम्हारे पास एक गेम है लाइव में खेलने के लिए। क्या? अभी कौन सा गेम है? अभी लाइव इसे हिचकी बहुत तेज आ रही है। तुम सब्जी कोई पसंद है? तुम्हें कोई सब्जी पसंद है? आलू। थैंक यू फॉर 2 लाइक्स। तुम यूपी कैसी रायबरेली से हो हैं। पापा की परी? मैं बढ़िया हूँ क्रोकोडाइल। आप बताइए। थैंक यू अभिषेक जी। कहाँ से हो? यूपी रायबरेली से हूँ मैं। थैंक यू फॉर 2 लाइक्स। पानी पियो। हेलो एडिटर्स वर्ल्ड, हाउ आर यू? हेलो सोनू राइडर, हेलो एम। ऐसा है, आपको एक सॉन्ग गाना है, एक दूसरे के मुंह के हाथ रखकर तो बंद करना है। हम बताएंगे कौन सा सॉन्ग है। अच्छा हेलो अमित जी, हमें पहले भी किसी ने बताया है सॉन्ग, वही विशेष नाम से थी थे कोई। हेलो विजय कुमार जी, हेलो अर्जुन जी। अरे पानी पी लो, डर लग रहा है। तो अभी नहीं पीऊँगी। आप लोगों ने फैंस ने आपकी तरह ही कईयों ने विश की है कि हमें बिना पानी पिए हिचकी लाई है, तभी हिचकी आ रही है। हेलो गदर जी, गदर 3 आ गए। हेलो गदर। मेरा ओवरफ्लो हो गया ना थोड़ा सा पेट, इस वजह से मेरे को हिचकी आ रही है काफ़ी तेज तेज। हेलो विजय कुमार, हेलो राजपाल जी, हाउ आर यू? हेलो फिटनेस जी, ओके फिटनेस जी, वी विल सपोर्ट यू। राजपाल जी, हेलो आई एम गुड। हम यूपी राय बरेली से हूँ। हेलो राधे पांडे जी, आई मीन शर्मा जी। हेलो अमन खान, हेलो आई एम फ्रॉम यूपी रायबरेली। गेम करें फिर शुरू? अभी हिचकी आ रही है, बाद में करेंगे थोड़ी देर जब हिचकी रुक जाएंगी। ओके डन। जाकर पानी पी लो, हिचकी रुक जाएंगी। सच्चे हिंदुस्तानी हो तो बोलो। पाकिस्तान मुर्दाबाद वाला धरना कर है। नई नोटिफिकेशन, हम नहीं बोलेंगे, क्या करोगे? किसके बारे में? पाकिस्तान मुर्दाबाद। दिमाग खराब दिखा है। नहीं ना, हिंद ऐसे जिंदाबाद ना मुर्दाबाद ऐसे नहीं बोला करते। माँ पिल्लो ले आओ जरा प्लीज। हेलो संदीप सीपू जी। उन्हें उनकी सजा मिलनी चाहिए जिसने भी गलत किया। बस मार थैंक यू फॉर जाओ, 4 हम लाइक। दूसरे तुम को खोल देंगे खुद। अच्छा जी, तो ओके। मैं अमेरिका से हूँ। अच्छा जी, थैंक यू। मर्चेंट नेवी में जॉब करता हूँ। आपकी लाइव में अमेरिका में। ओके नाइस। मर्चेंट नेवी में वेरी गुड। हेलो, और आप सभी सही। कहाँ कहाँ से हैं? थैंक यू फॉर 5 लाइक। हमारा कोई पर्टिकुलर टाइम नहीं है। आज हम दिन में आ गए क्योंकि इनकी जल्दी छुट्टी हो गई थी बच्चों की। हमारे बहुत अच्छे लगते अच्छे लगते हो। अच्छा जी। हैं तो साथ में आपको आ रही है हिचकी तो मैम से साथ करो फिर शुरू। आंटी जी अपनी बेटी क्या हाल? बढ़िया है जी। विधायक क्यों ऐसे गलत कमेंट कर रहे हो? थैंक यू फॉर 6 लाइक। थैंक यू फॉर 6 लाइक। क्या शॉर्ट वाला कोई हमारे जवाब, ये आंटी बहुत सुंदर। हेलो एचआर जी। एक मिनट फोन देना, मैं कर रही हूँ इससे। क्या हो गया? आप बातें करिए। अंश मेहरा जी, मैं समझी नहीं आप क्या कहना चाह रहे हैं।